આટલા બતાવ્યા બેરિંગ જો એ આ બેરિંગમાં લોચા જો અવાજ આવો અને ઓમાં હલા જો સાફ્ટિંગ એ ખરાબ અને બેરિંગ એ ખરાબ કામ કર્યું પણ અમુક વસ્તુ છોડી દીધી આ બેરિંગ હલા છે એટલે જોજે હજી પેલા વાઇસર મેલવાનું भूल गयो कुछ है। ये देखिए गाड़ी स्टार्ट हो गई। सबसे पहले कोई भी गाड़ी का इंजन का काम करें तो यहाँ पे देखिए ऑयल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये देखिए आप ऑयल आ रहा है। तो यहाँ पे ऊपर ऑयल आ रहा है। सबसे पहले यही चेक करेंगे। अभी आप गाड़ी का साउंड सुनिए इंजन का, एकदम साइलेंट गाड़ी हो गई। इसका पहले कितना साउंड आ रहा था आपने देखा था। अभी देखिए गाड़ी एकदम साइलेंट है, स्टार्ट गाड़ी है। अभी एक किक में गाड़ी स्टार्ट हो रही है। पुराना मॉडल है लेकिन पूरा बॉडी इसका नई गाड़ी का लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं स्प्लेंडर i3s, लेकिन पुराना गाड़ी है, बिना सेल की गाड़ी है, आप देख सकते हैं। लेकिन पूरा जो इसका बॉडी कवर और सब कुछ है, टंकी वंकी सब नए मॉडल का लगाया हुआ है। गाड़ी का हम 6 महीने का गारंटी देंगे। ये भी गाड़ी आपने देखा था होंडा, ये भी हो गई। अभी उसका भी देखिए इंजन का काम किया हमने। लेकिन शर्त ये है कस्टमर हमारे कहने के हिसाब से सर्विस कराएगा और हमारे पास ही सर्विस कराएगा। ये गाड़ी देखिए आप, तो अभी लास्ट एक्टिवा बची है, उसका भी इंजन हम रात को बनाएंगे। अभी आपको ये स्प्लेंडर एक किक में स्टार्ट करके दिखाता हूँ। पुराना मॉडल है, बिना सेल की गाड़ी। एक किक में गाड़ी चालू, सुनिए इसका साउंड। किसी को भी अगर किसी भी गाड़ी का इंजन बनाना हो, टू व्हीलर का, तो हमसे कांटेक्ट करें। एकदम जेन्युइन काम करके देंगे। कहीं पे भी लीकेज हो, गाड़ी के अंदर कुछ भी दिक्कत आए, 6 महीने का हमारा गारंटी रहेगा।